पुणी जबत है कप सिरप। झारसुगुड़ा मंगल बजार निकटस्थ मिलत कॉलोनी रे चढ़ाऊ करी 200 रु अधिक बोतल कप सिरप जबत होईछि। एहा सह जणे महिलांक सह 2 जनकु अटक रखिछि झारसुगुड़ा टाउन थाना पुलिस। तेबे आउ जणे फेरार होई जाइथिबा जणा पड़िछि। बेआईन कप सिरप कारोबार नै न्यूज7 रो स्टिंग ऑपरेशन होइथिला। एहा परे एक्शन को आसीछि पुलिस। ओडिशार विभिन्न स्थानरू कप सिरप जबत होइथिबा बेले अनेकंकु गिरफ करा जाइछि। ए संपर्क में अधिक सूचना देवाई फोनलाइन रे जोड़ी होइछन्ति आम प्रतिनिधि प्रशांत महांती। प्रशांत, पुणी थरे प्रभाव पड़ी जहाँ सूचना वर्तमान जे 2 जन अटक आउ जणे फेरार किभली भाबरे पुलिस ए चढ़ाऊ करिथिला? हाँ मधु, झारसुगुड़ा जिलार विभिन्न स्थान में कप सिरप कारोबार होता संपर्क में न्यूज7 स्टिंग ऑपरेशन करा जायतिला। या परवर्ती पर्याय अनेक समय रेड होती किंतु आज सका पुलिस खबर पाइला जे मंगल बजार निकटर मिलत कॉलोनी रे एक कोठारे विपुल परिमाण रही कप सिरप एवं केवल कप सिरप नुह आम एठारे सूचय देवाक चाहबू जे केवल कप सिरप नुह कारण निशाग्रस्त करुवा युव समाज युवपीढ़ी को नष्ट करुवा जो इंजेक्शन आ टैबलेट जबत होती घर कारण पुलिस ये सूचना पाइबा पर आज सकाळु झारसुगुड़ा टाउन पुलिस आईआईसी नेतृत्व में चढ़ाऊ होता। चढ़ाऊ पर पाखापाखि 200 बोतल रु अधिक कप सिरप एवं गोटे कार्टून केवल टैबलेट आ इंजेक्शन ताकू जबत करछि। ये जबत घटना रे जेतबेले पुलिस रेड करथिला घरे जे तांकर मुख्य रहिथिले अमजद नामक जने व्यक्ति से सेठारु फेरार हो जाइथिले एवं तांकर भाई सेनाबाज एवं भाई उनको स्त्री तांको 2 जन को पुलिस नहीं अटक रखी और पचरा उचरा करुच्ची। ए संपर्क में अधिक खोलताड़ बर्तमान से घटनास्थल को डका ड्रग इन्स्पेक्टर को ड्रग कंट्रोल बोर्ड जो इन्स्पेक्टर रही से घटनास्थल में पहुंची और तदंत से कहते जो कप सिरप आसूची ए कप सिरपर केते सर्टेनिटी रही तार जो मात्रा रही निशा मात्रा रही कौन प्रकृत में कौटू आसूची तार तदंत करने नार्को परीक्षा करा से कप सिरप गुड़ी बोलिक ड्रग इन्स्पेक्टर कहते कि आम एठारे गोटे कथा स्पष्ट करिपरिबा जे झारसुगुड़ा सहर आखपाख अंचल नीतिगत भाव क्रमागत भाव यही कारबार चलुची कारण पुलिस अनेक समय रेड कर लोक गिरफ करुच्ची किंतु ए निशा जो माने अभ्यस्त से माने निशारे रहिबा पई तंकर बहुत चेष्टा करछथि कारण जो कप सिरप रो दाम प्रशांत निशारे जो माने अभ्यस्त से माने निशा द्रव्य किनिबा पई रहुछंती एपटे व्यापारी माने मध्य फुल सक्रिय रहुछंती। पुलिस रो कोनोसी प्रकार कार्यानुष्ठान को मध्य सेमानकर भय नाही। प्रशांत जो 2 जण अटक रहिछंती सेमानक ठारू पुलिस किथि तथ्य हासिल कलानी केबे ठारू से माने व्यापार आरंभ करिछंती एवं पुलिस जेतेबेले बारंबार चढ़ाऊ करूछि ता सत्वे मध्य से माने व्यापार को बंद करि नाहांती सक्रिय रहिछंती सेई व्यापार रे। निश्चित भाव में पुलिस जेहेतु से बर्तमान नहीं अल्प समय पूर्व नहीं अटक रखी पचरा उचरा चली कौन तथ्य आसूची आउ किसी समय पर ही जना पड़ो कि आम एठारे कहीपर झारसुगुड़ा सहर में ये धंदा करवा नुआ घटना नुह आ धंदा को करने कौन मेडिसिन स्टोर आवश्यकता पड़ुनी कारण पान दुकान में मिलूँ कौन बाट घाट में लोक मैंने निज पकेट रे धरिकी बुलूं से ग्राहक को चिन्ह ग्राहक व्यवसाय कर लोक चिन्ह से रास्ता उपर ही दिया निया होची जहां स्टिंग ऑपरेशन में देखैथिलु सेतबेले 300 टंका लेखा ताकू गोटे बोतल दाम 70-80 टंका प्रशांत प्रति गली कंदी झारसुगुड़ार एही निशा द्रव्य बिक्री करा जाउछि। कप सिरप को एक प्रमुख निशा द्रव्य भाव में सेवन करुछंती लोके एवं एहा सहित जहाजी तो जबत करा जाइछि कि 200 बोतल रु अधिक कप सिरप एवं ता सहित किछि टैबलेट एवं इंजेक्शन मध्य। एथिपाई जिला प्रशासन पुलिस प्रशासन अबकारी विभाग वर्तमान पूरा सक्रिय हेबा दरकार एवं कड़ा कार्यानुष्ठान मध्य ग्रहण करबा दरकार। प्रशांत आपण खबर पर नजर रखंतु। अधिक अपडेट पई आपनक सहित परवर्ती समय पुणी जोगाजोग करिबो। बहुत बहुत धन्यवाद। प्रशांत महांती रहिथिला प्रतिनिधि जे संपर्क रे अधिक तथ्य देउथिले।